अस्सलाम वालेकुम दोस्तों कैसे हैं दोस्तों। मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। तो दोस्तों मैं आपका दोस्त अजरशा। तो दोस्तों अज असीं आए मदरसा मंडी लगती है हफ्ते वाले दिन। तो हफ्ते के एक बारी लगती है तो बहावन नगर तो चिश्तियां के दरमियान ही लगती है। तो दोस्तों आज मंडी का तुहानूं विजिट करा देने पूरी डिटेल के नाल पूरी मालूमात के नाल इंशाअल्लाह ताला तुहानूं हर एक रेंज का जानवर तुहानूं चेक करावांगे इस वीडियो एंड तक वेखनी है। तो बहुत ही प्यारे प्यारे जानवर तुहानूं चेक करावांगे इस वीडियो के। गुजारिश है कि जिन्हें दोस्तों हजे तक साढ़े चैनल को सबसक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दे, नाल बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आने वाली हर नवी वीडियो तुहाडे तक पहुँचती रहे। तो दोस्तों तुहानूं मंडी का विजिट करा देवी वीडियो एंड तक वेखनी है इंशाअल्लाह ताला। तुहानूं पूरी मालूमात दे नाल तुहानूं परसेंट के हिसाब नाल दसांगे कि जानवर इस परसेंट का है इस परसेंट का। तो जानवर की कीमत भी नाल दे नाल तुहानूं दसांगे इंशाअल्लाह ताला। जनाब पहले नंबर तो जानवर चेक करा दी। आज लाहौर वाले मेहमानों मैं जानवर खरीद के दिते ने तकरीबन 17 जानवर। वो भी तुहानूं दिखावांगे आज वीडियो दे। दूसरी वीडियो बनावांगे उन्हां दी स्पैशल वीडियो बनावांगे। वो भी तुहानूं जानवर दिखावांगे किन्ने जानवर असीं लैके दिते ने इंशाअल्लाह ताला। तो पहले तुहानूं मंडी का विजिट करा देवी मंडी की रेट चल रहे हैं आज की मंडी। जनाब 5 जानवर एक भाई को खड़े ने जानवर तुहानूं चेक करा देवां। पहले जनाब 70 तो 80% वाले जानवर ने। तो इन्हां दी तकरीबन उम्र भी पूछने इन्हां कोल भाई किन्नी उम्र वाले ने तो किन्ना रेट मांग रहे हैं सारी मालूमात देने। हाँ जी भाई की मांग रहे हैं कितनी उम्र वाले हैं? 11 महीने उम्र। तो जनाब 11 महीने वाले नहीं ने जनाब छोटे लग रहे हैं। मुँह पाड़ के वेखो इन्होंने छोटे लग रहे हैं। कितनी उम्र है तकरीबन यार जी परमानेंट उम्र है इन्होंने वो दसो? 8-9 महीने। यह मनने वाली गल है 8-9 महीने वाले जानवर है ने दुंदे होने वाले कुर्बानी तो लग जाना जो 8-9 महीने वाला कुर्बानी लग जाना। तो बाकी रेट की मांग रहे हैं? 26 हज़ार रुपया फाइनल किन्ने प्यार मोहब्बत भी हो जासी। तो दोस्तों यह जानवर तो दस देते हैं 70 तो 80% वाले जानवर ने जनाब। तो 26 हज़ार रुपये डिमांड कर रहे हैं। बाकी प्यार मोहब्बत भी कहते हैं हो जाएगा जो भाई रबता करेगा। बाकी तो नंबर भी लैके देने हैं। तो इन्हों को जानवर खरीद सकते हैं इन्होंने नंबर पर रबता करके। तो बाकी इन्होंने रेट जो कितने वो जिथे मर्जी कितने जान 22 तो 23 हज़ार जानवर है ने जोड़े जानवर नज़र आ रहे हैं। तो दोस्तों बाकी नंबर लैके तुम दे देने। हाँ जी नंबर 10 जनाब इन्हों का नंबर है पिया उन्होंने मोबाइल नंबर करना नहीं आता। नंबर है उन्होंने 0305 99 13 741। एक रबता नंबर है व्हाट्सएप नंबर है नहीं है रबता नंबर है 99 13 741 0305। ये इन्हों का नंबर है। इन्होंने नंबर तो तुम रबता करके तो जानवर खरीद सकते हैं। बाकी तो मजीद होर जानवर चेक करा दे भी है। बाकी जनाब एक है भाई को लाट खड़ोती है तकरीबन 6 तो 7 बकरा की लाट है भाई। ये भी पूछ रहे हैं भाई की रेट मांग रहे हैं तो किन्नी उम्र वाले ने। ये भी पूरी मालूमात नाल तुहानूं दसने कि ये तो 60% वाले जानवर ने 60% वाले भी है 80% वाले भी है। तो जनाब ये भी पूछ के तुहानूं दसने लियाकत भाई की मांग रहे हैं इन्होंने 7 का 32 हज़ार पुठे का। प्यार मोहब्बत भी हो जाए 29 हज़ार फाइनल हो जाए। किन्नी उम्र वाले 9-10 महीने वाले। दुंदा तो कोई नहीं बेच इन्होंने दुंदा भी है केड़ा दुंदा 2 दुंदे ने एक ये देखो मोना जनाब है एक सामने खड़ोता है ये दोंदा है। बाकी यह मोना दोंदा 29 हज़ार फाइनल कह रहे हैं लग जासे। तो बाकी तो इन्हों का नंबर भी लैके देने। तो मजीद तुम इन्होंने रबता करके नंबर तो जानवर खरीद सकते हैं। तो परसेंट दस देते हैं कोई 80% वाले ने कोई 50% वाले ने कोई 60% वाले ने। जनाब है चेक करो ये 60% वाला है भी 60% वाला है 50% वाला। तो जनाब है 80% वाला है भैया जानवर। बाकी जानवर तो दिखा देते हैं यह भी 60% वाले ने। बाकी नंबर भी हम तुम पूछ के दस नंबर 10 है नंबर 10 अपना 0306 69 26 315। ठीक हो गया। लियाकत भाई का नंबर है तुम नंबर पर रबता करके जानवर खरीद सकते हैं। तो दोस्तों हम तुम अबलख जानवर दिखा देने 2 मोने अबलख वो भी तुम जानवर दिखा देने। तो जनाब हम तुम अबलख जोड़ी दिखा दी मोने अबलख जनाब ज़बरदस्त काले अबलख। ये दोस्तों की फरमाइश अज तुम दिखाने लगे माशाल्लाह ज़बरदस्त मोने बकरे ने। तो जोड़ी ज़बरदस्त है जनाब जोड़ी तुम दिखा देना। तो इन्होंने रेट भी पूछ के दसने तो इन्होंने उम्र भी पूछ के दसने की उम्र वाले 8-8 महीने वाले। तो की रेट की कर रहे हैं 50 हज़ार रुपये जोड़ी का। तो प्यार मोहब्बत भी हो जासी 45 हज़ार रुपये की।
ठीक है दोस्तों, ये तुसी किसी दोस्त नूं चाहिए तो अगर मेरे नंबर से तुसी राबता करके ते जानवर खरीद सकते हैं। ये बिल्कुल प्यार मुहब्बत भी हो जैसी 45,000 50,000 रुपये जोड़ी का 45,000 रुपये तो लग जाएंगे, वो नंबर कोई नहीं, बाकी मेरे नंबर तुसी राबता करके ते जानवर खरीद सकते हैं। तो दोस्तों तो जेडे तुहानूं ए जानवर दिखाए ने इन्हां दे भी तुहानूं रेट दसना भुल गया, जिन्ना 29,000 नूं फाइनल कह रहे हैं, तो अगर 26,000 के बंदे ने तो तुसी खरीद सकते हैं 26,000 ते। तो दोस्तों यह जानवर तुसी देख लो, ज़बरदस्त जानवर ने, इन्हों का भी रेट दस दिता। बाकी यह जानवर ने ये तुसी मेरे नंबर से राबता करोगे इंशाल्लाह ताला प्यार मुहब्बत भी हो जासी, जानवर तुसी चेक कर सकते हैं। तो बाकी तो 4 जानवर नाल दे नाल भी चेक करा देवां। एक बाई को खड़े ने मुख्तियार बाई को, एक खीरे ने 2 दुंदे 2 खीरे। दुंदे केड़े ने? वो खस्सी है, हाँ खस्सी है, खस्सी दुंदा ते बाकी दुंदा केड़ा है? ये आंडा है, आंडी है, ये आंडी है ते ए खीरे ने। ये की मांग रहे हैं? ये जनाब 50 तो 60% वाले जानवर ने, एक खस्सी दोंदा, एक आंडी दोंदा है, बाकी 2 खीरे ने जनाब। इन्हों का रेट पूछने हैं, रेट की मांग रहे हैं? रेट 28,000 रुपये। 28,000 प्यार मुहब्बत नाल की 26,000 26,000 1,04,000 दे, यानी कि चारे 1,04,000 दे। तो बाकी नंबर दसो अपना। 0302 0302 6577 6577 271 जनाब। 6577 271 मुख्तियार भाई का नंबर है। बाकी वो एक खस्सी है दुंदा, तो बाकी जेडे ने 2 खीरे ने ते आंडी ने, बाकी एक जेड़ा दोंदा है तो वह भी आंडी है। 4 जानवर ने 26,000 कह रहे हैं, 1,04,000 के लग जाएंगे। बाकी प्यार मुहब्बत भी हो जाती, जो भाई रात कर 23,000 रुपये के जानवर है, 23 तो 24,000 के। अगर कोई दोस्त खरीदना चाहे तो इन्होंने नंबर से राबता करके तुम खरीद सकते हैं। बाकी तो 2-3 ब्रीडर भी खड़े ने, वो भी चेक करा देना, फिर छोटी रेंज के भी जानवर चेक करा देना नाल दे नाल ही। तो माशाल्लाह तुहानूं हुण 100% वाला जानवर भी दिखा देवी, 100% वाला भी इस मंडी दे मौजूद खड़े ने, वो भी तुहानूं दिखा देवी। 100% वाला केड़ा जानवर होंदा वो भी तुहानूं दिखा देने जनाब। ए देखो माशाल्लाह 100% वाला जानवर है, इहनूं कहंदे ने 100% जानवर। इसदी लंबाई हाइट चेक कर सकते हैं, ज़बरदस्त। तो बाकी है भी नाल दे नाल खड़ोते ने। इमरान भाई को 5 बकरे खड़े ने, ये भी तुहानूं चेक करा दे भी है। तो इन्हों के परसेंट भी तुहानूं दस देने हैं कि ये परसेंट किहड़े परसेंट वाले 50 तो 60% वाले जानवर ने, चेक कर सकते हैं। माशाल्लाह ज़बरदस्त जानवर ने। तो मूँह पूछने भी मूँह की नहीं, उम्र इन्हों की किन्नी है सारी पूछ के तुहानूं दसदे हैं। कितनी उम्र वाले ने मौलवी? 9-10 महीने वाले ने। की रेट की मांग रहे हैं? इन्हों 32,000 32,000 तो प्यार मुहब्बत करके। हाँ जी, प्यार मुहब्बत भी हो जासी 30,000 जनाब। 30,000 कह रहे हैं प्यार मुहब्बत करके, लेकिन 25 तो 26,000 27,000 जानवर हैं, कोई 27 वाला, कोई 25 वाला, कोई 26 वाला, इस तरह के जानवर ने। बाकी इन्होंने नंबर तो लैके दे देना, नंबर से राबता करके तुम जानवर खरीद सकते हैं। और भी तुहाडा? अच्छा, ये नंबर दसो अपना। 0306 7313 7913 044। बाकी इन्हों का नंबर है 7913 044 नंबर है। भी जाबिर भाई इन्हों का नाम है। इन्हों का नंबर तुम राबता करके किसी दोस्त को अगर पसंद हो बकरे तो तुम राबता करके बकरे खरीद सकते हैं। सारे खीरे ने 9 महीने 10 महीने उम्र दसी ने जनाब। 5 बकरे ने जाबिर भाई को, ये तुम जानवर खरीद सकते हैं। तो दोस्तों मजीद तो जानवर होर भी चेक करा देने, छोटी रेंज के भी चेक करा देने। जनाब छोटी तकरीबन 40 तो 50% वाले जानवर ने, ये छोटी रेंज ने, ये भी तुम दिखा देने। इन्होंने उम्र इन्हों की क्या उम्र है? इन्हों उम्र है 7 महीने ला 8 महीने तक। 7 महीना तो ला 8 महीने तक कुर्बानी लगन वाले ने। तो दोस्तों तुम परसेंट दस दें 40 तो 50% वाले जानवर ने। तो बाकी ये 7 तो 8 महीने इन्हों की एज कह रहे हैं। इन्हों का हम रेट भी पूछ के दसने। ये छोटी रेंज वाले ने, थोड़ी रेंज वाले ने। की रेंज का मांग रहे हैं? 20,000 पुट्ठे का फाइनल की वजह से 19,000 जनाब। 20,000 रुपया पुट्ठे का मांग रहे हैं, कहते हैं 19,000 लग जाएंगे। क्योंकि जो चैनल पर वीडियो अपलोड होती है ना वीडियो, ये चैनल पर रेट घट ही मंगते हैं, पूरा ही मंगते हैं। मंडिया में ज़्यादा करते हैं लेकिन पूरा करते हैं रेट, क्योंकि उन्होंने बेचने होंगे, सेल करने तो कि सामने तुम बैठे होंगे। बाकी मजीद इन्होंने नंबर पर राबता करके तुम जानवर खरीद सकते हैं, प्यार मुहब्बत भी कर देंगे। नंबर दसो अपना। 0308 6159 139 6139 139 जनाब इन्हों का नंबर है पिया। तो इन्हों के नंबर से तुम राबता करके खरीद सकते हैं। अगर तुम 15 तो 16,000 जानवर बनते हैं तो ठीक ने माशाल्लाह। 15 तो 16,000 वाले जानवर बेच के 20,000 वाले भी हैं, लेकिन लाट की लाट कट्ठी तुम 15 तो 16,000 मिले तो लै सकते हैं।
तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना और कमेंट्स करके दसना कि आज दे जानवर सब तुहानू कैसे लगे ने। शुक्रिया।